तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 12 Pro 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, मैंने इसको ऑन किया हूँ। या आप ऑन कर देंगे सेटिंग तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और दो इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताऊँगा, जिसको करने के बाद आपका Realme 12 Pro 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप Realme 12 Pro 5G का फ़ोन यूज करते हैं तो आपको आना पर फ़ोन के सेटिंग में अपन साउंड को बढ़ाने के लिए। देन यहाँ पर आपको आना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ पर मीडिया को फुल कर देना है। मीडिया को फुल करने से भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको आना है यहाँ पर सेटिंग में, यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में। देन एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। अब आपको हियरिंग पर यहाँ पर क्लिक कर देना। यहाँ पर आने के बाद आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो आपको अपने Realme 12 Pro 5G का आवाज़ को बढ़ाना होगा, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका साउंड बहुत ही बूस्ट हो जाता है, तो यह सेटिंग आपको डेफिनेटली कर देना है। अब आपको बैक आना इस सेटिंग को करने के बाद। अब चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। दोबारा आपको एडिशनल सेटिंग में आना है। देन नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाना है, वर्जन पर क्लिक करना है। उसके बाद सबसे ऊपर वर्जन नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है यह, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा हो, चाहे आपका स्पीकर फट गया हो, सब ठीक हो जाएगा। तो यही 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है आपको। उसके बाद आपका Realme 12 Pro 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।